प्रदेश में हफ्ते भर बारिश की कोई उम्मीद नहीं। बीकानेर, चूरू, गंगानगर और जैसलमेर में पारा 40 के ऊपर। राजस्थान में हफ्ते भर से गर्मी का दौर लगातार जारी है। मानसून की आहट के बाद बारिश न होने से गर्मी एक बार फिर बढ़ने लगी है। बीकानेर, चूरू, गंगानगर और जैसलमेर में पारा 40 डिग्री के ऊपर पहुंच चुका है। वहीं राजधानी जयपुर में भी बीती रात पारा 28.2 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। बीकानेर, चूरू, गंगानगर और जैसलमेर में पारा 40 डिग्री के ऊपर पहुंच चुका है। वहीं राजधानी जयपुर में भी बीती रात पारा 28.2 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग की माने तो अभी एक हफ्ते प्रदेश में कहीं भी बारिश की कोई उम्मीद नहीं है, जिससे गर्मी बढ़ने के आसार हैं। मानसून कमजोर पड़ने और बारिश का क्रम टूटने से एक बार फिर तापमान में बढ़ोतरी के साथ ही उमस का असर भी तेज होने लगा है। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में कहीं भी एक हफ्ते तक बारिश की उम्मीद नहीं है। जयपुर में तो करीब एक हफ्ते की देरी से पहुंचे मानसून के बादल न तो गरजे और न ही बरसे हैं। जिले के आसपास के इलाकों में कहीं कहीं हल्की बारिश जरूर हुई। क्यों कमजोर पड़ा मानसून? मौसम विशेषज्ञों के अनुसार पिछले दिनों बंगाल की खाड़ी में जिस साइक्लोनिक सिस्टम से मानसून मजबूत होकर आगे बढ़ा था, वह अब कमजोर पड़ गया है। इससे कई जगह मानसून की एंट्री के बाद भी बारिश नहीं हुई। बंगाल की खाड़ी के एक सिस्टम और बन रहा है, जिसके चलते अगले हफ्ते राज्य के पूर्वी इलाकों में अच्छी बारिश की संभावना है। इसी प्रकार की अन्य छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए दी एफ न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।